तो यहाँ पर आप लोग इस तरह का इंस्टाग्राम का रील्स आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप लोग इस वीडियो को पूरा स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कैसे आप लोग इंस्टाग्राम का रील्स टॉप रील्स का रिंगटोन आप लोग डाउनलोड करके अपना वीडियो में जो है एडिट कर सकते हैं और ये वीडियो बैठा सकते हो। चाहते हैं डाउनलोड करने के लिए तो प्लीज़ छोटा सा वीडियो है, जरूर देख लीजिएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को आप लोग अभी तक लाइक नहीं, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और घंटा को जरूर कर दीजिएगा। उससे क्या होगा, आप लोग नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग के पास पहुंचेगा। और वीडियो को भी आप लोग शेयर करना चाहते हैं, वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा। अभी तो इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किए तो जाइए और इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए। आप लोग कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम हो तो वहाँ आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो कैसे आप लोग रील्स जो है इंस्टाग्राम का रील्स आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हो, उसके आपको बहुत परेशानी होता होगा। आप लोग यूट्यूब में जाते होंगे, उसका वो वीडियो आप देखते होंगे, वीडियो देख के उसको ऑडियो डाउनलोड करते होंगे। लेकिन आज जो हम ट्रिक बताने वाला डायरेक्ट जो है इंस्टाग्राम का रील्स डाउनलोड कर सकते हो। कहीं आप लोग यूट्यूब में कहीं आप लोग सर्च नहीं करना पड़ता। तो उसके लिए आप लोग क्या करना पड़ेगा, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा स्किप कीजिएगा। और जिससे आप लोग उसके लिए आप लोग क्रोम ब्राउज़र को अपना ओपन कर लीजिए। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आप लोग को जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग आता ही होगा। तो उसके आप लोग यहाँ पर सर्च बार आप लोग दिख रहा होगा, सर्च बार में आप लोग जाइएगा। सर्च बार में जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर लिखना है इंस्टाग्राम रील्स रिंगटोन डाउनलोड। ये जैसे लिखिएगा, लिखने में आप लोग को इसे जो है आप लोग सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद आप लोग को सर्च करने आप लोग ये जो पहला ऑप्शन आप लोगों को फर्स्ट जो आप लोग दिख रहा है इस पर आप लोग क्लिक कीजिए। आप लोग को ओल्ड रिंगटोन रील्स आप लोग को इंस्टाग्राम का रील्स से जो ओल आप लोग को जितना आप लोग सुन चुके हैं सभी आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हर तरह का रिंगटोन आप लोग को देखने को मिल जाएगा। चलिए एक आप लोग को सुना के हम भी दिखाते हैं कि ये आप लोग को जरूर जरूर आप लोग सुने होंगे, जैसे आप लोग सुन सकते हैं। तो ये आप लोग रिंगटोन जरूर सुने होंगे। तो आप लोग को यहाँ पर सभी रिंगटोन आप लोग को इंस्टाग्राम पर सभी रिंगटोन आप लोग यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो कोई आप लोग पसंद एक आप लोग पसंद है, पसंद आने वाला आप लोग को जो जो पसंद है उस पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। उस पर जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा उसको आप लोग क्लोज कर दीजिएगा। क्लोज करने आप लोग यहाँ पर अगर फिर से पसंद है फिर से आप लोग सुन सकते हैं। सुनने अगर नहीं सुनना चाहते तो छोड़ दीजिएगा। उसके आप लोग नीचे आने आप लोग देख सकते सेट रिंगटोन हो गया, डाउनलोड MP4 एंड्रॉइड, डाउनलोड MP4 आईफोन। आप लोगों को मतलब किसी में भी आप लोग डायरेक्ट आप लोग सेट भी यहाँ से रिंगटोन आप लोग डायरेक्ट सेट भी कर सकते हैं। लेकिन आप लोग रिंगटोन डाउनलोड करके आप लोग जो है आपको भी जो है रील्स बनाना है तो उसके लिए आप लोग डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिएगा। एंड्रॉइड पर आप लोग को अगर आईफोन है तो आईफोन पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके आप लोग देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। तो उसके आप लोग कहीं भी बनाइए, किसी भी शेयर भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आप लोग यहाँ से जो है अपने इंस्टाग्राम का रील्स जो हर तरह का रील्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये छोटा सा वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा तो को कर दीजिएगा। तो चलिए आज के इतने मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।